क्यों खरीद रहा है और SU-57 क्यों नहीं? कई लोगों के मन में सवाल है कि जब रूस का SU-57 पांचवी पीढ़ी का स्टेल्थ फाइटर जेट है, तो भारत राफेल क्यों खरीद रहा है? पहली नजर में SU-57 ज्यादा आधुनिक दिखाई देता है। इसमें स्टील तकनीक, इंटरनल वेपन वे और लगभग मैक 2 की स्पीड है, जबकि राफेल 4.5 जनरेशन का फाइटर जेट है। इसकी अधिकतम क्षमता और गति मैक 1.8 है। दोस्तों, भारत का यह फैसला सिर्फ कागजी आंकड़ों पर आधारित नहीं है, बल्कि विश्वसनीयता और तत्काल जरूरतों पर आधारित है। राफेल कई वास्तविक सैन्य अभियानों में इस्तेमाल हो चुका है और युद्ध में खुद को साबित कर चुका है। वहीं SU-57 अभी भी सीमित संख्या में सेवा में है और इसके इंजन और उत्पादन क्षमता को लेकर सवाल उठ रहे हैं। दूसरी वजह यह भी है, भारतीय वायुसेना पहले से राफेल का संचालन कर रही है। पायलट ट्रेनिंग, हथियार रखरखाव और सप्लाई सिस्टम पहले से मौजूद है, इसलिए नए राफेल जल्दी शामिल किए जा सकते हैं। वजह है फ्रांस की नो स्ट्रिंग अटैच्ड नीति। भारत को फ्रांस के साथ तकनीकी सहयोग और मेक इन इंडिया के तहत उत्पादन के अवसर मिल रहे हैं। दोस्तों, SU-57 के भी अपने फायदे हैं। इसकी स्टेल्थ क्षमता और लंबी दूरी की मारक क्षमता राफेल से बेहतर मानी जाती है। लेकिन दोस्तों, फिलहाल भारत का लक्ष्य वायुसेना की 38 स्क्वाड्रन संख्या को जल्दी पूरा किया जा रहा है। इसलिए भारत एक ऐसे विमान को प्राथमिकता दे रहा है जो अभी उपलब्ध, भरोसेमंद और युद्ध में SU-57 तकनीकी रूप से अधिक उन्नत हो सकता है। लेकिन वर्तमान समय में भारत के लिए राफेल एक अधिक सुरक्षित, भरोसेमंद और व्यावहारिक विकल्प माना जा रहा है। इसलिए भारत ने राफेल पर दाव लगाया है, जबकि भविष्य के लिए अपनी स्वदेशी एम का भी विकसित कर रहा है।